ने बकेट के इशारा दे दिया है, जो कि गाड़ी उसी हिसाब से लग रही है। सबसे पहली बात तो बता देते हैं कि बैक लोडिंग होता है कोलमैन से में 99%, और आपको बकेट का ही अनुसार से ड्राइवर गाड़ी लगाएगी। ये देख सकते हैं। हाँ हाँ क्या बोला?